दोस्तों, इस प्यारी सी गाय की आंखों से आंसू निकल रहे होते हैं। इसकी आंख में कुछ आ जाता है जिसकी वजह से ये गाय काफी रोने लगती है। जब इस भले इंसान को पता चलता है तो ये गाय के पास आकर उसकी आंख से कीड़े को निकालने लगता है, जिसकी वजह से गाय को काफी परेशानी होती है। ये आदमी गाय की आंख से कीड़े को निकालने की कोशिश करता है। गाय अपनी आंख को इधर उधर घुमाती रहती है, जिसकी वजह से इस इंसान को कीड़ा निकालने में काफी परेशानी होती है और काफी कोशिश के बाद ये भला इंसान कीड़े को निकाल लेता है। दोस्तों, ऐसे भले इंसान के लिए लाइक और सब्सक्राइब तो बन ही सकता है।